तो वॉशरूम की साइड से जैसे ही आप निकलते हैं तो आपको ये वाला बोर्ड नज़र आ जाता है। अब लेफ़्ट साइड पे गुरुद्वारा साहिब है और राइट साइड पे ये डिस्कशन रूम है जहाँ पे पूरी हिस्ट्री लिखी हुई है। तो सोचा थोड़ा सा मैं भी विज़िट कर लेता हूँ और आप लोगों को भी दिखा देता हूँ साथ साथ। तो यहाँ पे जो गुरुद्वारा जो कॉरिडोर बना हुआ है उसकी पूरी हिस्ट्री जो यहाँ पे लिखी गई है। और ये मेरी छोटी सी तस्वीर, ये भी मेरी तस्वीर है। मैं वो हिस्ट्री देख रहा हूँ कि किस तरह इस कॉरिडोर को बनाया गया, कितनी तेज़ी से। यहाँ पे कुछ तस्वीरें हैं, आप लोग देखें, मैं यहाँ पे बोलूँगा नहीं, आप लोग आराम आराम से स्टॉप करके देख सकते हैं।